बरसे बादरिया सावन की। बारिश की झोंके कुछ कह जाती है, जैसे कविताओं में कुछ सपने पिरो जाती है। बचपन की याद दिलाकर वो झमझम से गीत गाती है। हमें कुछ कह जाती है, कुछ एहसास दिला जाती है। दिल में उमंग और सांस में नशा दिलाकर धीरे से दिल में प्यार भर जाती है। बारिश की बूंदें हमें कुछ कह जाती है, मानो हमें हमारा प्यार दिला जाती है। बारिश की बूंदें हमें हमसे प्यार करना सिखा जाती है। वो कागज की कश्ती, वो रिमझिम बरसात साथ लेकर आती है बचपन के ये पल। वो कश्ती कभी गिरती है, कभी संभलती है, लेकर जाती है अपने साथ सपनों के ये पल। सूखे जमीन पतझड़ में दो बूंद जिंदगी की दिला जाती है ये बारिश। वो मिट्टी की खुशबू में हमें आशा दिला जाती है ये बारिश। बारिश के वो पल हमें कुछ कह जाती है, कुछ एहसास दिला जाती है। खिड़की से झांकती वो बारिश की बूंदे, अपनों के संग दौड़ लगाती वो बारिश की बूंदे। मानो धरती को गले लगाने की दौड़ में कौन आगे जाएगी वो बारिश की बूंदे। वो बारिश हमें धीरे से छू गई, अपने बाहों में हमें सिमट कर ले गई। उन मासूम लम्हे की याद दिला गई, घुमर घुमर करके बादल मानो हमें बुला कर ले गई। बारिश एक नशा है, एक आशा है, एक प्रेरणा है, एक प्यार है। बारिश ना जाति धर्म ऊंच नीच जानती है, सिर्फ अपने रिश्तों में सबको बसा ले जाती है। बारिश की हर बूंद एक कहानी है, मानो एक सुंदर मोतियों की माला है। बारिश की मोतियों को सजा कर रखना, इन मोतियों में सुहाने पलों को याद रखना।